एक छोटे से गांव में एक प्यारी सी बिल्ली नामक मिस्टी रहती थी। मिस्टी को हमेशा नए दोस्त बनाने का शौक था, लेकिन बाकी जानवर उसे थोड़ा अजीब समझते थे। एक दिन गांव में एक बड़ा तूफान आया और सभी जानवर डर गए। मिस्टी बिना किसी डर के सबको अपने घर में सुरक्षित करने के लिए बुलाया। उसने कुत्तों, खरगोशों, पक्षियों और अन्य सभी जानवरों को अपनी छांव दी। तूफान शांत हुआ और सभी जानवरों ने महसूस किया कि मिस्टी का दिल बड़ा और प्यार से भरा हुआ था। तब से सबने उसे अपना सच्चा दोस्त मान लिया।